एवरीवन। तो क्या चल रहा है आजकल? मैं हूं आपका फेवरेट यूट्यूबर। खैर, मेरा नाम जान के आप लोग क्या करेंगे। खैर, हम आज के मौजू पे आते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे में खांसी की कई किस्में होती हैं। आज मैं आपको बताऊंगा खांसी किस किस्म की होती है। शादी कर ले। तो नाज़रीन, सबसे पहले नंबर हमारे पास आती है बच्चों की खांसी। शादी कर ले। क्या हो रहा है? हेलो जानू, शादी कर ले। और दूसरे नंबर पर हमारे पास आती है क्लास में बैठी और शादियों में गई हुई लेजेंडरी लड़कियों की खांसी। शादी कर ले। हेलो अस्सलाम वालेकुम अशरफ। अशरफ कैसे हो? मेरी गला बहुत खराब है मेरा। तुम ना जरा होल्ड करना, मुझे मामा ने ना बुलाया, इसलिए मैं उनकी बात सुन रहा हूँ। शादी कर ले। और आज तक आपने बाबू की कुल्फी तो सुनी होगी, लेकिन तीसरे नंबर पर हमारे पास आती है अल्ट्रा लेजेंड बाबू की खांसी। शादी कर ले। शादी कर ले। जैसा कि आपने देखा, ये थी हमारे वीडियो में कितनी किस्म की खांसी होती हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई, सो प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल एंड प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक आवर फेसबुक 3 years। थैंक यू।